हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको टाइटल देख के पता चल गया होगा कि मैं किस बारे में बात करना जा रही हूँ। जी हाँ, आज मैं बात करूँगी खांसी के बारे में। सर्दी शुरू होते ही खांसी होने शुरू हो जाती है, तो मैं आपको घरेलू उपाय बताऊँगी जो हमारे घर में आसानी से मिल जाते हैं। मैं सबसे पहले बताऊँगी 10-15 तुलसी के पत्ते लीजिए और 8-10 काली मिर्च लीजिए। उसकी चाय बनाकर पीने से खांसी को आराम हो जाती है। और मेरा दूसरा नुस्खा है, वो भी घरेलू ही है। आंवला लीजिए, आंवले का चूर्ण बनाकर उसको सुखाकर पीस लीजिए और बराबर मिश्री में मिला लें। 6 ग्राम सुबह ताज़ा पानी से खाएं, पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। और जो मेरा तीसरा नुस्खा है वो भी घरेलू है। मुलाठी लीजिए, मुलाठी आपको आसानी से दुकान पे मिल जाएगी। काली मिर्च 10 ग्राम लीजिए और 30 ग्राम गुड़। गुड़ आप अच्छा वाला लें और तीनों चीज़ को भून लें और मटर के दाने के बराबर गोली बनाकर ताज़े पानी के साथ सेवन करें। और चौथा नुस्खा है मेरा, मुलाठी से ही संबंधित है। मुलाठी लीजिए, कत्था लीजिए, 10 ग्राम लेकर कूटकर पीसकर कपड़े से छान लें। आप इसको मिक्सी में पीस सकते हैं। और अदरक के रस निकाल लें। रस में 3-4 घंटे चने के बराबर गोली बना लें और उसको धीरे धीरे चूसें। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके बताना।